हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करें सदर एक सीरियस सवाल जो नज़ला जुकाम और खांसी के लिए बेहतर कफ सिरप है। पसीने में जमे बलगम को दूर करती है। वह इसे 2-2 चम्मच सुबह शाम लेने से रिजल्ट्स बेहतर होते हैं। अगर किस मेडिसिन का आप रिव्यू चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। ऐसे ही यूजफुल वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।